चिंटू बेटा रो मत। मम्मी मुझे पापा की याद आ रही है। अरे चिंटू बेटा रो मत, मैं तो हूँ ना तेरे पास। मम्मी मुझे पापा के पास जाना है, मैं उनके बिना नहीं रह सकता। रुक बेटा, मैं पूछती हूँ तेरे पापा से। अरे किसका फोन आ गया? अरे पिंकी। हाँ पिंकी बोलो, क्या कर रहे हो तुम? अरे कुछ नहीं, खाना ही खा रहा था। वैसे क्या मिला है आज खाने में, बोलो ना। अरे यहाँ पर तो काफी अच्छा अच्छा खाना मिलता है मुझे। अच्छा ठीक है, जल्दी आना। हाँ क्या बताऊँ, मुझे अभी तक कमरा भी नहीं मिला यहाँ।